देखिए अभी बार ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन का सफ़र। ऑरेंज ट्रेन का सफ़र देखिए। ये देखिए पीछे ऑरेंज ट्रेन का सफ़र है। जब ट्रेन के दरवाजे खुल रहे हैं तो दरवाजों से दूर रहिए। ट्रेन का दरवाजों से दूर रहिए। We are now at Islamabad. Right from left ऑरेंज ट्रेन side. का सफ़र ये देखिए एक बार। कैसा लगा सफ़र? मज़ा आ रहा है ट्रेन का? अगला stop महमूद मोदी स्टेशन राय निवानी वाया जाने। Next stop is महमूद मोदी स्टेशन. Please get ready to arrive from the left side. वीडियो को पसंद आ रही है तो लाजमी से लाइक करें, जो चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसका कैसे वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया।